Hello everyone, this is Ashish Jain. In this lecture video, we will discuss a new chapter of GST, that is time of supply. देखिए time of supply को पढ़ने से पहले first of all you need to understand why we are studying this chapter. Means what is the scope to study this chapter. See, the GST is payable on supply. This supply may be of goods or services or both. So now the question arises, at which point of time will GST will become payable? That means the time of supply means the point in time when a supply shall be deemed, or you can say this determines the time when the liability to pay would arise. So the time of supply fixes the point in time when the liability to pay tax arises. The supply under GST includes both goods or as well as services. So under this chapter, the GST Act provides separate provisions for the supply of services as well as goods. So for section 12, we will study what would be the time of supply in the case of goods. Section 13, we will discuss how to determine time of supply in case of services. And then section 14, which is very important, that is when the GST rate change, then what would be the time of supply. So we will discuss one by one thoroughly. First one is, that is section 12. So in section 12, we will discuss all this. That is, first one is section 12.2, which talks about forward charge. Then section 12.3, which talks about reverse charge. Then section 12.4 talks about voucher of goods. And the fourth one is, that is residual cases. That means other than those above. So first come to section 12.2, which talks about forward charges. Forward charges means when the liability to pay GST is on supplier. Okay, that means in this case the supplier will directly pay GST to the government. So how to determine time of supply in this case? There are two points, that is A and B. So earlier of these, that means point A or B, we will determine point A, point B, and then we will see the earlier of these will be the time of supply. So what is point A? Point A is date of issue of invoice or last date of issue of invoice. We will take earlier of this. I repeat. First, we will determine earlier of these followings. That is date of issue of invoice or last date of issue of invoice. Then we will see what is earlier of this. And the last date of issue of invoice would be determined as per section 31. Section 31 we will discuss a little bit later on. So first understand this concept. What talks about section A? Section A talks about, we will take earlier of this. What are those? Date of issue of invoice by the supplier or last date of issue of invoice, that would be determined with the help of section 31. Okay, now come to point number B. Point number B talks about date of payment. Now always remember, whenever you see this term, that is date of payment, straight away divide into two part this term. That is date of payment broadly divided into two part. First one is date of amount credited into supplier's account or date of entry in the books account by the supplier. And then we will take earlier of this. That means first we will need to take earlier of date of credited amount in the supplier's account and date of books of entry by the supplier. So we will take earlier of this, and then at last we will compare these all earlier points, and then we will see what are earlier.
देखिए समटाइम्स थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाता है. सो पॉइंट नंबर ए में देखना है, फर्स्ट हमें देखना है कि अर्लियर क्या होगा पॉइंट नंबर ए में. दैट मीन्स अर्लियर पॉइंट क्या होगा, पहले हमें कंपेयर करना है बिटवीन दी डेट ऑफ इश्यू ऑफ इनवॉइस बाय द सप्लायर और लास्ट डेट ऑफ इश्यू ऑफ इनवॉइस एज पर सेक्शन 31. सो हम इन दोनों में से पहले अर्लियर लेंगे. उसके बाद डेट ऑफ पेमेंट में हम देखे देखेंगे कि डेट ऑफ क्रेडिटेड और डेट ऑफ बुक ऑफ एंट्री, इसमें हम अर्लियर देखेंगे. तो पॉइंट ए का अर्लियर ये आ गया, पॉइंट बी का अर्लियर ये आ गया. फिर इनमें से फिर हम इन दोनों को कंपेयर करेंगे कि इन दोनों में से अर्लियर कौन है, दैट वुड बी द अल्टीमेट टाइम ऑफ सप्लाई. ठीक है, तो हम क्या डिस्कस कर रहे थे, हम डिस्कस कर रहे थे टाइम ऑफ सप्लाई, हाउ टू डिटरमाइन टाइम ऑफ सप्लाई इन द केस ऑफ गुड्स एज वेल एज इन द केस ऑफ फॉरवर्ड चार्ज. फॉरवर्ड चार्ज मीन्स जब जीएसटी की लायबिलिटी का बर्डन किसके पर होता है, अल्टीमेट बर्डन किसके पर होता है, सप्लायर पे. ठीक है, सो दिस इज द वे टू डिटरमाइन टाइम ऑफ सप्लाई. अब इसको एग्जांपल के थ्रू समझते हैं. इशू ऑफ इनवॉइस इज 1st of September 2021. डेट ऑफ पेमेंट क्रेडिट इन द सप्लायर्स अकाउंट दैट इज 3rd of September 2021. देन डेट ऑफ बुक ऑफ एंट्री बाय द सप्लायर दैट इज 2nd of November 2021. सो कैसे करना है, फर्स्ट वी विल डिटरमाइन इनमें से अर्लियर पॉइंट कौन सा है. तो अर्लियर क्या हुआ, दैट इज 2nd of November 2021. अब इशू ऑफ इनवॉइस आपको एक ही टर्म गिवन है. ठीक है, सो नाउ वी विल कंपेयर दिस विद दिस. अब इसमें से अर्लियर कौन सा है, दैट इज 1st of November 2021. नाउ ये आपके पास आ गया फाइनल आंसर, दैट इज टाइम ऑफ सप्लाई, दैट्स इट. सो आपको बेसिकली दैट यू नीड टू रिमेंबर ऑल दिस पॉइंट्स टू डिटरमाइन टाइम ऑफ सप्लाई इन ईच केसेस. सो इसको ही आपको थोड़ा बहुत याद करना पड़ेगा. ठीक है, सो इसलिए मैंने आपको सिंपलर पॉइंट फॉर्म में आपको प्रेजेंट करके दे रहा हूँ कि कैसे किस तरीके से करना है. अब देखते हैं सेक्शन 31. जैसे मैंने आपको बताया था ना, लास्ट डेट ऑफ इश्यू ऑफ इनवॉइस एज पर सेक्शन 31. अब सेक्शन 31 बोलता क्या है, सेक्शन 31 बोलता है दैट वी नीड टू डिटरमाइन द लास्ट डेट ऑफ इश्यू ऑफ इनवॉइस ऑफ गुड्स बाय द सप्लायर इन द डिफरेंट सिनेरियो. मींस ऐसे कौन कौन से सप्लाई है, मींस सप्लाई के टाइप्स पे डिपेंड करता है कि उसके लास्ट डेट ऑफ इश्यू ऑफ इनवॉइस क्या होने चाहिए. फर्स्ट वन इज नॉर्मल सप्लायर. अगर कोई नॉर्मल सप्लायर है तो डिपेंड करता है वो गुड्स की कैसे सप्लाई कर रहा है, दैट मीन्स विद मूवमेंट या विदाउट मूवमेंट. अगर विद मूवमेंट होगा तो दैट मीन्स वी विल टेक द डेट ऑफ रिमूवल. अच्छा, यहाँ पर डेट ऑफ रिमूवल क्या है, यहाँ पर किसकी बात कर रहे हैं, नॉर्मल सप्लाई एंड विद मूवमेंट, दैट मीन्स व्हेन द गुड्स आर मूविंग फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस. सो डेट ऑफ रिमूवल इन द सेंस व्हेन द डेट व्हेन द गुड्स आर रिमूव्ड फ्रॉम द बिजनेस यूनिट ऑफ द सप्लायर. यानी जैसे ही वो शॉप से बाहर निकले वही डेट रिकॉर्ड हुई, दैट इज डेट ऑफ रिमूवल इन द केस ऑफ विद मूवमेंट. अच्छा, विदाउट मूवमेंट में क्या होता है, देखो विदाउट मूवमेंट में क्या होगा, दैट मीन्स कस्टमर इट्सेल्फ कम टू द शॉपकीपर. ठीक है, तो उसमें डेट ऑफ रिमूवल तो पहुंच सकता, तो क्या होगा, डेट ऑफ डिलीवरी, दैट मीन्स डेट ऑफ डिलीवरी, दैट मीन्स व्हेन द गुड्स आर रीच टू द कस्टमर्स हैंड, उसको बोलेंगे डेट ऑफ डिलीवरी. ठीक है, सो हमने अभी क्या डिस्कस किया है, दैट इज सेक्शन 31 व्हिच टॉक्स अबाउट लास्ट डेट ऑफ इश्यू ऑफ इनवॉइस ऑफ गुड्स. अभी हमने एक ही डिस्कस किया, दैट इज नॉर्मल सप्लाई. नॉर्मल सप्लाई में क्या होगा, दैट इज विद मूवमेंट और विदाउट मूवमेंट. विद मूवमेंट होगा तो डेट ऑफ रिमूवल, विदाउट मूवमेंट होगा तो डेट ऑफ डिलीवरी. नाउ द सेकंड वन इज दैट इज कंटिन्यूस सप्लाई. ठीक है, कंटिन्यूस सप्लाई का मतलब होता है दैट मीन्स कोई भी गुड्स की डिलीवरी हो रही है वो कंटिन्यूस बेस पर हो रही है. ठीक है, जैसे मैं एग्जांपल लूँ, सपोज देयर इज कंस्ट्रक्शन गोइंग ऑन. ठीक है, तो वहाँ पर रॉ मटेरियल जो है डेली बेसिस पे वो आता रहता है, तो इसको बोलते हैं हम कंटिन्यूस सप्लाई. अच्छा, अब इसमें आपका लास्ट डेट ऑफ इश्यू इनवॉइस कैसे निकालना है, आपको लास्ट डेट कैसे निकालना है, दैट इज सक्सेसिव स्टेटमेंट और सक्सेसिव पेमेंट. इनमें से कंपेयर करेंगे, देखेंगे इसमें से अर्लियर जो भी होगा उसको बोलेंगे वो क्या देगा हमारा लास्ट डेट ऑफ इश्यू ऑफ इनवॉइस ऑफ गुड्स. ठीक है, जैसे मान लीजिए कोई घर कंस्ट्रक्ट हो रहा है, वहाँ पर रेगुलर बेसिस पे जैसे ब्रिक्स जो हैं वो रेगुलर डिलीवर हो रहे हैं. ठीक है,
तो जो सप्लायर है वो एक रेगुलर सप्लायर है, वो रेगुलरली सप्लाई कर रहा है, दैट मीन्स कंटिन्यू सप्लाई हो रही है, ठीक है। तो वो रेसिपिएंट को एक रेगुलर सक्सेसिव पेमेंट सेंड करेगा, स्टेटमेंट सेंड करेगा दैट द रेसिपिएंट नीड टू चेक द अमाउंट अमाउंट एज वेल एज द क्वांटिटी ऑफ ब्रेक्स। देन अब रेसिपिएंट उसकी पेमेंट कैसे कर रहा है, रेसिपिएंट को रेसिपिएंट सप्लाई को कैसे पेमेंट कर रहा है, सक्सेसिव कर रहा है या वन टाइम कर रहा है, ठीक है। तो जो भी डेट आएगी, ठीक है, उसमें जो भी अलर होगा दैट वुड बी द लास्ट डेट ऑफ इश्यू ऑफ इनवॉइस, ठीक है। नाउ थर्ड वन इज अप्रूवल और रिटर्न, दैट मीन्स रिटर्न बेसिस पे निकालेंगे हम। इफ जीएसटी रिटर्न का फाइल हो रही है तो क्या देखेंगे, डेट ऑफ सप्लाई ऑफ गुड्स और 6 months फ्रॉम द रिमूवल, इनमें से कंपेयर करेंगे, जो भी अलर होगा दैट वुड बी द लास्ट डेट ऑफ सप्लाई ऑफ गुड्स, ठीक है। चलिए वन बाय वन सबका एक एग्जाम्पल लेते हैं। पहले हम ले रहे हैं दैट इज इन द केस ऑफ नॉर्मल सप्लाई, नॉर्मल सप्लाई में क्या है, मूवमेंट ऑफ गुड्स, मूवमेंट ऑफ गुड्स क्या है, लास्ट डेट ऑफ सप्लाई कैसे आते हैं, डेट ऑफ रिमूवल। तो देखिए आपको गिवन है, फर्स्ट केस में गिवन है डेट ऑफ रिमूवल 1st of January 2021, डेट ऑफ इशू इनवॉइस 18th of January 2021, डेट ऑफ डिलीवरी 20th of January 2021, देन डेट ऑफ पेमेंट ऑफ रिसीट, पेमेंट रिसीट दैट इज 28th of January 2021, ठीक है। तो देखिए कैसे निकालेंगे, पहले हम देखिए पहले आपको निकालना है डेट ऑफ इशू इनवॉइस, आपको गिवन है कितना 18th ऑफ दिस, इसको आपको कंपेयर करना है विद दी लास्ट डेट ऑफ इशू इनवॉइस, ठीक है, विद मोमेंट है, नॉर्मल है, ठीक है। तो डेट ऑफ रिमूवल, ठीक है, गिवन नहीं आपको तो, ठीक है। तो अब इनमें से अर्लियर देखेंगे, अर्लियर क्या हुआ दैट इज 15th डेट डेट हो गया आपकी, ठीक है। उसके बाद अब हम देखेंगे डेट ऑफ पेमेंट, ठीक है। अब डेट ऑफ पेमेंट क्या, आप देखो अगेन दो पार्ट में डिवाइड होता है, बट आपको यहाँ पर एक ही गिवन है आपको दैट इज 28th of January 2021, ठीक है। तो ओवरऑल देखिए इसमें से आपकी जो अर्ली डेट होगी वो क्या होगी, दैट इज 15th of January 2021, सो दिस वुड बी द टाइम ऑफ सप्लाई अंडर दिस, ठीक है। सेकेंड केस देखो, डेट ऑफ रिमूवल गिवन आपको 17th of January 2021, डेट ऑफ इशू ऑफ इनवॉइस ये गिवन आपको तो अर्लियर क्या हुआ दैट इज 16th of January 2021, ठीक है। उसके बाद आपको गिवन है डेट ऑफ डिलीवरी दैट इज 19th, एंड देन डेट ऑफ पेमेंट आपको गिवन है 21, ठीक है। देखिए अगर आप देखोगे तो आपको डेट ऑफ डिलीवरी का ये जो कंसेप्ट आपको होगा आपको कन्फ्यूजन के दिया हुआ है कॉलम, इसमें देखेंगे नहीं बिकॉज हमें सिर्फ डेट ऑफ रिमूवल मतलब है, ठीक है, तो डेट ऑफ डिलीवरी देखेंगे नहीं। तो बस अब इसमें से अर्लियर क्या हुआ दैट इज 16th of this, ठीक है, सो दिस वुड बी द टाइम ऑफ सप्लाई दैट इज 16th of January 2021, ये आपका टाइम ऑफ सप्लाई बन जाएगा। नाउ लुक एट द थर्ड वन, इसमें देखिए दोनों में कुछ कंपेयर नहीं कर सकते, दोनों सेम डेट है, ठीक है, डेट ऑफ डिलीवरी हमें दिखना ही नहीं है, और डेट ऑफ पेमेंट क्या आपकी 2nd of January 2021, ठीक है। तो बस अब यही आंसर आपका बन जाएगा 2nd of January 2021, दैट वुड बी टाइम ऑफ सप्लाई, ठीक है। देखिए काफ़ी इजी है, बस आपको पॉइंट्स थोड़े बहुत ध्यान रखने पड़ेंगे कि कौन से केस में क्या टाइम ऑफ सप्लाई कैसे मिलते हैं। अब देते हैं विदाउट मूवमेंट, विदाउट मूवमेंट क्या देते हैं, डेट ऑफ डिलीवरी वो गिवन है आपको, ठीक है, डेट ऑफ इशू इनवॉइस गिवन है आपको, तो इसमें अर्लियर क्या हुआ दैट इज 2nd of January 2021, इसको कंपेयर करेंगे हम डेट ऑफ पेमेंट से, तो अर्लियर क्या हुआ आपका दैट इज 1st of January 2021 वुड बी टाइम ऑफ सप्लाई। नेक्स्ट वन इज पहले हम कंपेयर करेंगे इन दोनों में, अर्लियर क्या हुआ 3rd of January 2021, देन वी विल कंपेयर दिस डेट विद द डेट ऑफ पेमेंट, सो टाइम ऑफ सप्लाई क्या आ गया दैट इज 3rd of January 2021। देन नेक्स्ट वन इज डेट ऑफ डिलीवरी 2nd of January एंड दिस, तो इसमें अर्लियर क्या हुआ दैट इज दिस वन, नाउ वी विल कंपेयर दिस पॉइंट विद दिस डेट, सो अर्लियर क्या हुआ दैट इज 2nd of January 2021, ये सब क्या निकाला मैंने, ये दीज आर टाइम ऑफ सप्लाई इन ईच केस, ठीक है। सो हमने नॉर्मल सप्लाई के दोनों पॉइंट कवर कर लिए विद मूवमेंट एंड विदाउट मूवमेंट।
कंटिन्यूस सप्लाई में देखिए, जैसे मैंने एग्जांपल लिखा है, जैसे मान लीजिए जो सप्लायर है वो रेसिपिएंट को रेगुलरली बेस पे जो है मान लीजिए एवरी 15th डे पे मंथ के वो स्टेटमेंट जो इशू कर रहा है, और पेमेंट कब आ रही है वेरी नेक्स्ट डे, दैट मीन 16th डे ऑफ एवरी मंथ। सो इसमें अर्लियर क्या हुआ, दैट इज 15th डे ऑफ एवरी मंथ, दैट वुड बी द टाइम ऑफ सप्लाई। ठीक है, नाउ ऑन अप्रूवल बेसिस, अप्रूवल बेसिस ये कैसे निकालते थे, हमने यहाँ पे दिखा था डेट, अप्रूवल बेसिस पे निकालते हैं डेट ऑफ सप्लाई और 6 months फ्रॉम द डेट ऑफ रिमूवल, इसमें अलग देखेंगे, देन वी विल कंपेयर विद यहाँ पे भी कंपेयर करने वाला को। ठीक है, तो देखिए क्या गिवन आपको, डेट ऑफ रिमूवल गिवन आपको, डेट व्हेन गुड्स आर एक्सेप्टेड, डेट ऑफ पेमेंट रिसीव्ड बाय द सप्लायर। ठीक है, सो डेट ऑफ रिमूवल और 6 months फ्रॉम द डेट ऑफ सप्लाई। ठीक है, तो क्या हुआ आपका अर्लियर, दैट मीन्स सप्लाई की डेट ये होगी, और ये होगी अर्लियर क्या हो, दैट इज 11th of Feb 2021, ये आपका अर्लियर हो गया। नाउ वी विल कंपेयर दिस पॉइंट विद दिस, सो अर्लियर पॉइंट क्या हुआ आपका, दैट इज 11th of February 2021 टाइम ऑफ सप्लाई। नाउ नेक्स्ट वन इज, पहले हम कंपेयर करेंगे इसको, हम इससे कंपेयर करेंगे, अर्लियर क्या हुआ आपका 4th of January 2021। नाउ वी विल कंपेयर दिस डेट विद द डेट ऑफ पेमेंट रिसीव्ड, सो डेट क्या आ गया आपकी, अल्टीमेट आंसर क्या आपका 4th of Jan 2021 वुड बी टाइम ऑफ सप्लाई। ठीक है, तो यहाँ पर वर्ल्ड बेसिस पे आपका, अब गवर्नमेंट ने एक नोटिफिकेशन लिखा है, लाइक इफ द सप्लायर रिसीव्ड एनी एडवांस पेमेंट देन हाउ टू डिटरमाइन टाइम ऑफ सप्लाई अंडर दिस केस। सी फर्स्ट रिमेंबर वी आर स्टिल डूइंग सेक्शन 12(2), दैट इज अंडर फॉरवर्ड चार्ज। ठीक है, कि टाइम ऑफ सप्लाई ऑफ गुड्स के केस में हम टाइम ऑफ सप्लाई कैसे कर रहे हैं, वही पढ़ रहे हैं, तो उसमें एक एडिशनल पॉइंट जो ऐड हो गया था बाय द नोटिफिकेशन ऑफ दिस। इसमें एडवांस पेमेंट की बात की थी, मीन्स इफ द सप्लायर रिसीविंग एनी एडवांस मनी फ्रॉम द रेसिपिएंट विच एक्सीड ₹1,000, इफ द एडवांस पेमेंट रिसीव्ड बाय द सप्लायर एक्सीडिंग ₹1,000, देन वट एवर वी हैव स्टडीड टिल नाउ ऑल प्रोविजंस आर सेम अंडर दिस केस, देर विल बी नो चेंज। बट इफ द एडवांस पेमेंट इज लेस देन और इक्वल टू 1,000, देन इन दिस केस वी नीड टू इग्नोर पॉइंट नंबर ए। पॉइंट नंबर ए क्या है, यहाँ देखो, दिस इज पॉइंट नंबर ए, दिस इज पॉइंट नंबर बी, दैट मीन्स इफ द सप्लायर रिसीव्ड एडवांस पेमेंट विच इज लेस देन और इक्वल टू 1,000, देन अंडर दिस केस वी विल नॉट सी पॉइंट नंबर ए, हमें सिर्फ पॉइंट बी पे फोकस करना है, दैट इज डेट ऑफ पेमेंट, दैट्स इट, और कुछ भी नहीं देखना हमें। ठीक है, तो हमें पॉइंट नंबर ए देखना ही नहीं है। नेक्स्ट वन इज, अच्छा ये जो कंसेप्ट है ये कंटिन्यूस सप्लाई के लिए, सॉरी कंपोजिट सप्लाई के लिए नहीं है, रिपीट, ये कंटिन्यूस सप्लाई के लिए नहीं है। सॉरी यहाँ पर ना पॉइंट नंबर बी आएगा, नॉट पॉइंट नंबर ए, पॉइंट नंबर बी आएगा, दैट मीन्स पॉइंट नंबर बी हमें इग्नोर करना है, दैट इज जो डेट ऑफ पेमेंट जो रिसीव्ड है बाय द सप्लायर वो हमें पूरा पॉइंट इग्नोर करना है। ठीक है, इसको एक बार और थोड़ा डिस्कस करते हैं। जैसे मान लो मैं एक सेम एग्जाम्पल लूँ, अगर मान लीजिए ये जो केस है दैट इज विद मोमेंट, इसमें क्या है कि सप्लायर ने जो रेसिपिएंट से कुछ एडवांस पेमेंट रिसीव किया है विच इज़ लेस देन 1,000, तो इस केस में क्या करना, अब हमें डेट ऑफ जो पेमेंट जो कॉलम है ना वो हमें देखना ही नहीं है, ये वाला जो कॉलम है ये हमें देखना ही नहीं है, टोटल इग्नोर करो। सो अब कैसे निकालना है, अब देखो डे टू डे हम देखते ही नहीं है इस केस में, तो देखना ही नहीं हमें, सो अब कैसे करेंगे, नाउ वी विल कंपेयर ओनली इन दीज, दैट मीन्स अर्लियर ऑफ दीज वुड बी टाइम ऑफ सप्लाई, दैट्स इट। सो इस किस में आंसर आपका आ जाएगा, आपको देखिए
फर्स्ट केस में क्या आंसर हो जाएगा आपका, दैट इज 15th of January 2021, ठीक है। सेकंड केस में आपका आ जाएगा 16th of Jan 2021, एंड देन थर्ड केस में सर आपका हो जाएगा 25th of Jan 2021। ये मैं कौन सा केस बता रहा हूँ, जब सप्लायर ने जो है रेसिपिएंट से एडवांस पेमेंट रिसीव की है जो कि 1000 से कम है या 1000 की इक्वल भी हो तो भी आपको ये पॉइंट करना है, ठीक है। सो दिस इज द वे ऑफ डिटरमाइन टू डिटरमाइन द टाइम ऑफ सप्लाई अंडर द केस एडवांस पेमेंट। चलिए अब आते हैं सेक्शन 12(3) विच टॉक्स अबाउट रिवर चार्ज। देखिए रिवर चार्ज आपको अच्छे से बताया, रिवर चार्ज मीन्स व्हेन द लायबिलिटी टू पे जीएसटी इज ऑन रेसिपिएंट नॉट सप्लायर, ठीक है। अब इसमें टाइम ऑफ सप्लाई कैसे निकालना है, हमें अर्लियर ऑफ दिस थ्री पॉइंट। फर्स्ट वन इज डेट ऑफ रिसीट ऑफ गुड्स बाय द रेसिपिएंट, देन 30 days फ्रॉम द डेट ऑफ इश्यू ऑफ इनवॉइस बाय द सप्लायर, देन डेट ऑफ पेमेंट। देखिए जैसे मैंने बताया, जब भी डेट ऑफ पेमेंट आए हमेशा आपको डेट ऑफ पेमेंट को दो पार्ट में डिवाइड करना है, दैट इज डेट ऑफ पेमेंट डेबिटेड और क्रेडिटेड और डेट ऑफ एंटर्ड इन द बुक्स ऑफ अकाउंट, हमेशा दो पार्ट में डिवाइड करना है। तो पहले तो आप अर्लियर निकालना इन दीज के पॉइंट में, ठीक है। उसके बाद जो भी आएगा अर्लियर ऑफ जो भी पॉइंट आएगा वो हम आर आपका जाएगा अल्टीमेट टाइम ऑफ सप्लाई, ठीक है। चलिए इसको डिस्कस करते हैं विद द हेल्प ऑफ इलस्ट्रेशन। फर्स्ट गिवन आपको देखिए रिसीव्ड गुड्स बाय द रेसिपिएंट, दैट इज 20th जुलाई 2020, देन पेमेंट डेबिटेड फ्रॉम द अकाउंट ऑफ रेसिपिएंट कितना है 27th of July, देन पेमेंट एंटर्ड इन द बुक्स बाय द रेसिपिएंट दैट इज ऑन 20th July। तो क्या करना है, पहले आपको इनके बीच में अर्लियर पॉइंट देखना है, इसके बाद इनमें से जो भी अर्लियर है दैट इज 27th उसको कमी करना है आपको इससे। तो क्या आंसर आ जाए आपका, 20th July वुड बी टाइम ऑफ सप्लाई अंडर दिस केस, ठीक है। इजी है द थिंग इज दैट नीड टू रिकॉल ऑल दिस पॉइंट्स। द नेक्स्ट वन इज सेक्शन 12(4) विच टॉक्स अबाउट वाउचर ऑफ गुड्स। देखिए वाउचर ऑफ गुड्स में क्या होता है बेसिकली, सपोज इफ यू आर गिविंग गिफ्ट टू एनी पर्सन मे बी रिलेटिव और फ्रेंड, सपोज यू आर गिविंग गिफ्ट विद द हेल्प ऑफ ई कॉमर्स ऑपरेटर, दैट मीन्स यू आर गिविंग वाउचर टू एनी पर्सन मे बी फ्रेंड और रिलेटिव। सपोज देयर इज अ वाउचर ऑफ रुपीज 1000, now it's up to the supplier or it's up to the you what you want to give to another person. Suppose you gave 1000 voucher to a person and that person would use this voucher for any purpose, that means he or she will use this voucher for any purpose, for any purpose that means he or she can buy any product, it may be shoes, watch or any kind of products, electronic item, ठीक है। So in this case the voucher that you have given to your friend or any relative, he or she can use this voucher for any purpose. Now since we can't determine the rate of GST, see there are like many there are like four types of four G sorry five GST slab, 0%, 5%, 8%, 28%, ठीक है सॉरी 12% भी है। सो आप पता कैसे चलोगे कि उसका देखिए जैसे काफी 5 GST स्लैब है, अब जब आप किसी को गिफ्ट कर रहे हो, अब जब प्रोडक्ट ही अभी आइडेंटिफाइबल नहीं है कि जो आपका फ्रेंड है या जो रिलेटिव है वो कौन सा प्रोडक्ट जो परचेस करेगा, ठीक है। तो जब जीएसटी रेट आइडेंटिफाई नहीं करवा रहे, प्रोडक्ट नहीं आइडेंटिफाई कर रहे, तो टाइम ऑफ सप्लाई कैसे करें, कर ही नहीं सकते। तो इस केस में क्या होगा, टाइम ऑफ सप्लाई क्या होगा, एट द टाइम ऑफ रिडेम्पशन, दैट मींस जब आपका फ्रेंड या रिलेटिव जब उस गिफ्ट को रिडीम करेगा, दैट मींस जैसे वो गुड्स को परचेस करेगा उसी टाइम पे जो है वो टाइम ऑफ सप्लाई माना जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट वन इज इफ यू हैव इशूड दैट गिफ्ट वाउचर फॉर दिस स्पेसिफिक पर्पस,
दैट मीन्स ही और शी कैन बाय ओनली दैट प्रोडक्ट ओनली. अब पहले से पता है, दैट मीन्स दैट योर फ्रेंड विल बाय ओनली दैट स्पेसिफाइड गुड. सो दैट मीन्स वी कैन इजिली आइडेंटिफाई द रेट ऑफ GST. सो इन दिस केस द डेट ऑफ इश्यू ऑफ दैट वाउचर वुड बी द टाइम ऑफ सप्लाई. ठीक है, आई थिंक दैट इज वेरी इजी. Now next one is that is section 12.5 which talks about residual cases. Residual in the sense extra cases. What are those? That means if any payment made by the recipient, what are those payment? Ready to late payment, penalty or interest. So that means these are all amount will added back to the invoice bill. So in this point, the date of value addition would be the time of supply. That means when the recipient pay all these point or any payment like related to interest payment or penalty, if the recipient paid all these payment, when the recipient make this payment, that would be time of supply. That's it. Second B point, that means when it is not possible to determine time of supply in any of the above cases, that means whatever we have studied so far, if it is not possible to determine the time of supply in all above cases, then how to determine? First one is when periodical return has to be filed, date on which return is to be filed, that would be time of supply. And in any other case, date on which tax or GST is paid, that would be time of supply. That's it. So if I tell you about the section 12, so section 12.5, section 12.4 and section 12.3, sorry, section 12.4 and 12.5, that are all very easy. So I think there is no confusion in this point. So student, this is all about section 12, which talks about time of supply of goods. Now come to section 13. Section 13 क्या बताता है? That is how to determine time of supply in the case of services. ठीक है, तो जैसे हमने देखी goods में पढ़ा, that means in the case of forward charge, then reverse charge, then हमने voucher पढ़ा, then हमने residual cases पढ़े. Same यही केस हम जो है services में पढ़ेंगे. ठीक है, काफ़ी कुछ similarities हैं. ठीक है, तो ये अब यहाँ पर आपको डिफरेंस बताएंगे कैसे कैसे निकालने हैं. पहले बात करते हैं forward charge की. फॉरवर्ड चार्ज में तीन केस हैं, फर्स्ट केस, सेकंड केस, थर्ड केस, एंड ऑल दीज केस आर फुली डिपेंडेंट ऑन प्रिस्क्राइब टाइम लिमिट. सो फर्स्ट केस इज दैट मीन्स इफ द इनवॉइस इशूड बाय द सप्लाई बाय द सप्लायर विद इन द प्रिस्क्राइब लिमिट, देन हाउ टू डिटरमाइन टाइम ऑफ सप्लाई, देन वी विल कंपेयर द डेट ऑफ इशू ऑफ इनवॉइस विद द डेट ऑफ रिसीट ऑफ पेमेंट, देन वी विल टेक अर्लियर ऑफ दिस. मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ. केस वन क्या होता है कि अगर सप्लायर ने विद इन द टाइम लिमिट अगर इनवॉइस को इशू कर दिया, तो उस केस में हमें टाइम ऑफ सप्लाई कैसे निकालना है? तो कंपेयर करेंगे उसको हम डेट ऑफ इशू ऑफ इनवॉइस, कब उसने इशू किया या उसने कब डेट पेमेंट रिसीव करी, इनको कंपेयर करेंगे, और जो भी अर्लियर होगा दैट वुड बी टाइम ऑफ सप्लाई. केस सेकेंड, दैट मीन्स इशूड इनवॉइस नॉट इशूड विद इन द ब्रेक, यानी कि सप्लायर ने टाइम लिमिट के अंदर जो है इनवॉइस जनरेट नहीं करी है, इशू नहीं करी है रेसिपिएंट को. तो उस केस में क्या हुआ, देखो डेट ऑफ रिसीट ऑफ पेमेंट सेम है ही. ठीक है, ये देखो सेम है, बट इसमें आप चेंज कर डेट ऑफ प्रोविजन ऑफ सर्विसेज, यानी कि जब उसने सर्विस प्रोवाइड करी रेसिपिएंट को, और कंपेयर करेंगे इसको डेट ऑफ रिसीट ऑफ पेमेंट से, तो अर्ली जो भी होगा दैट वुड बी टाइम ऑफ सप्लाई. थर्ड केस बताता है कि अगर केस वन और केस टू दोनों अगर अप्लीकेबल नहीं होंगे तो क्या होगा, डेट ऑफ सर्विसेज एंटर्ड इन द बुक्स ऑफ अकाउंट वुड बी टाइम ऑफ सप्लाई. ठीक है, सो दीज आर ऑल केसेस एंड दे आर फुली डिपेंडेंट ऑन प्रिस्क्राइब्ड लिमिट ऑफ इश्यू ऑफ इनवॉइस. अब देखते हैं ये प्रिस्क्राइब लिमिट बताता क्या है. प्रिस्क्राइब लिमिट डिपेंड करता है दैट इज द ऑन द टाइप ऑफ सप्लायर, कि सप्लायर है कौन. अगर कोई नॉर्मल सप्लायर है तो उसके लिए लास्ट डेट ऑफ इशू ऑफ इनवॉइस क्या होगा, दैट मीन्स गवर्नमेंट यहाँ पर रेंज दी हुई है,
दैट मीन्स 30 days ऑफ सप्लाई ऑफ सर्विसेज. जैसे मान लीजिए अगर आज सप्लाई सर्विस करी है, सो विद इन 30 days द सप्लाई नीड टू इशू इनवॉइस टू द रेसिपिएंट. अगर कोई फाइनेंशियल या बैंकिंग सर्विसेज हैं तो उस केस में टाइम लिमिट थोड़ी ज़्यादा है, दैट इज 45 days. अगर कोई गवर्नमेंट ऑथोराइज है तो फिर क्या होगा, ऑन और बिफोर द एंड ऑफ क्वार्टर ड्यूरिंग विच इज प्रोवाइडेड. ठीक है, सो ये हैं आपके प्रिस्क्राइब टाइम लिमिट. एग्जाम्पल देखिए, जैसे रमा कंसल्टेंसी सर्विसेज प्रोवाइडेड सर्विस टू रेसिपिएंट. सप्लाई ऑफ सर्विसेज की डेट क्या, दैट इज 19th of January 2021. इशू ऑफ इनवॉइस दैट इज 20th of January 2021. पेमेंट रिसीव्ड दैट इज 22nd of January 2021. ठीक है, तो देखिए मान लीजिए कोई नॉर्मल सप्लायर है तो इस केस में हमें क्या देखना है, लास्ट डेट ऑफ इशू इनवॉइस क्या होगा इसमें, इस केस में दैट इज 30 days फ्रॉम द डेट ऑफ सर्विसेज. देखिए इसमें हम 30 days यहाँ से काउंट करेंगे. ठीक है, तो यहाँ से देखिए 30 days कैसे निकालेंगे, 19, 20, 21. में आपका जो जगह दैट इज 17th of January 2021, ये आपका 30 days आपका काउंट हो जाएगा. ठीक है, उसके बाद इश्यू ऑफ इनवॉइस गिवन है आपको. ठीक है, बट उसके अंदर देखकर पेमेंट कर ही दिए, सॉरी ये फैब होगा नॉट, और इश्यू ऑफ इनवॉइस कब कर दिया, दिस यानी कि विद इन द टाइम लिमिट कर दिया. ठीक है, अब विद इन द टाइम लिमिट है तो केस वन हो जाता है. केस वन क्या बताता है आपको, डेट ऑफ इश्यू ऑफ इनवॉइस और डेट ऑफ पेमेंट रिसीव्ड. So date of issue of invoice and date of payment received earlier of this, that would be time of supply. That is, 20th January 2021. That would be time of supply. ठीक है. अब मान लीजिए अगर ऊपर वाला एग्जाम्पल है, अगर issue invoice अगर जनरेट करा 25th of February 2021, that means after 30 days, यानी कि 30 days से exceed limit close होगी. तो इस केस में क्या होगा, आप क्या देते हैं डेट ऑफ प्रोविजन ऑफ सर्विसेज और डेट ऑफ पेमेंट रिसीव. तो देखिए सर्विस कब प्रोवाइड करी है, सर्विस कब प्रोवाइड करी है, दैट इज 19th of January. ठीक है, अब कंपेयर करेंगे हम इन दोनों में से, 19th of January एंड पेमेंट रिसीव. सो अर्लियर क्या होगा, दैट इज 19th of January, दैट वुड बी टाइम ऑफ सप्लाई. ठीक है, सो ऐसे निकालना है, दैट मीन्स फर्स्ट आपको देखना है कि केस कौन सा है, दैट मीन्स कि वेदर द इशू, दैट मीन्स वेदर द इनवॉइस इशू बाय द सप्लायर विद इन द प्रेस्क्राइब लिमिट और नॉट. ठीक है, प्रेस्क्राइब अगर लिमिट के अंदर है तो क्या देखेंगे हम, डेट ऑफ इशू ऑफ इनवॉइस एंड डेट ऑफ पेमेंट रिसीव्ड बाय द सप्लायर, कंपेयर करेंगे डेट, जो भी पहले होगा उसको हम डेट टाइम सप्लाई मानेंगे. अदरवाइज क्या होगा, डेट ऑफ प्रोविजनल सर्विसेज और डेट ऑफ पेमेंट रिसीव्ड उन दोनों कंपेयर करेंगे, That would be time of supply. Same case देखिए एडवांस पेमेंट में है, जैसे हम लोगों को पढ़ा था, थोड़ा सा माइनर चेंज है. यहाँ देखिए क्या है, मैंने एक टाइम लाइन में रखा है. जैसे मान लीजिए सर्विस का केस है आपका, जैसे मान लीजिए आप कोई कोई लाइक कोई फंक्शन कराना चाह रहे हो और आपने एक ऑडिटोरियम बुक कर लिया, दैट इज ऑन 12th of January 2021, और आपने बुक की पेमेंट कर दी बुकिंग के टाइम पे, That is 20,000. Function कब हुआ? That is on 8th of February 2021. Function हो गया. तो ये क्या हुआ basically? Date of service. Then supplier ने issue कब invoice कब issue किया? That is on 10th of February 2021. That means after 2 days. और उस इनवॉइस में लिख दिया कि 50,000 का बिल है और पेमेंट कितनी की है, 20,000 एडवांस में. तो अब बैलेंस कितना रह गया, दैट इज 30,000. अब 30,000 जो है बैलेंस पेमेंट कब की, अब कब की, 16th of February 2021 को रेसिपिएंट ने ये पेमेंट कर दी. अब टाइम ऑफ सप्लाई कैसे निकालेंगे इस केस में, इस केस में देखेंगे कि जब जब पेमेंट आई उसके हिसाब से निकालेंगे. पहले पेमेंट आई है 20,000, उस केस में 10 टाइम सप्लाई कैसे निकालेंगे, डेट ऑफ सर्विस और डेट ऑफ पेमेंट विच एवर इज अर्लियर. आई रिपीट,
जब जब पेमेंट आएगी तब तक हम उसके टाइम ऑफ सप्लाई निकालना है, ठीक है? तो कैसे करेंगे, डेट ऑफ सर्विस और डेट ऑफ पेमेंट, ठीक है? तो अर्लियर क्या होगा, दैट इज ऑन 8th ऑफ दिस, दैट वुड बी टाइम ऑफ सप्लाई अंडर दिस केस, एंड फॉर अमाउंटिंग रुपीज 30,000 इसमें कैसे निकालेंगे, डेट ऑफ इश्यू ऑफ इनवाइस एंड डेट ऑफ पेमेंट, ठीक है? तो इन दोनों में से कंपेयर करेंगे, सो दैट मीन्स 10th of February 2021 ये आपका टाइम ऑफ सप्लाई आ जाएगा. द नेक्स्ट वन इज एक्सेस अमाउंट रिसीव, जैसा हमने ऊपर पढ़ा था, ठीक है? इसमें क्या है, इफ द सप्लायर रिसीव्ड एक्सेस अमाउंट ऑफ सप्लाई, यहाँ पर क्या है, सॉरी एडवांस पेमेंट, यहाँ पर एक्सेस अमाउंट है. मान लीजिए आप किसी को सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो, ठीक है, आपने बिल बनाया सपोज 1,000 रुपीज़ का, बट एक्चुअली में ना वो बिल 1,000 का नहीं होना था, वो होना था सपोज 800 का. दैट मीन्स रेसिपिएंट ने आपको जो है 200 एक्स्ट्रा पेमेंट कर दी, तो उस केस में टाइम सप्लाई कैसे निकालें? तो यहाँ पर क्या लिखा है, टाइम सप्लाई इट इज एट द ऑप्शन ऑफ द सप्लायर टू टेक द डेट ऑफ नेक्स्ट इनवॉइस. मान लीजिए आपने पहले बिल बनाया, दैट मीन्स ऑन 2nd of January 2021 को आपने 1,000 रुपये का बिल बना दिया, ठीक है, बट एक्चुअल में पेमेंट किसको कितनी करनी थी, 800 रुपये करनी थी, आपने 200 रुपये एक्स्ट्रा कर दिए, ठीक है. अब जब जब भी आप, अब आपने तो पेमेंट कर ही दी है, ठीक है, तो इस केस में जब नेक्स्ट एडजस्टमेंट होगी वो कि जब आप नेक्स्ट जब GST पेमेंट करोगे नेक्स्ट मंथ, जैसे GST 1, 2, 3 होते हैं, ठीक है, तो उसके बाद GST 2 में आउटवर्ड सप्लाई है, तो वहाँ पर इसको एडजस्ट कर सकते हो नेक्स्ट मंथ में अगर करोगे, ठीक है. नेक्स्ट वन इज सेक्शन 13(3) विच टॉक्स अबाउट रिवर्स चार्ज. दैट मीन्स यहाँ पर जो है आपको GST की लाइबिलिटी का बर्डन किसके हाथ में होता है, दैट इज ऑन रेसिपिएंट. तो कैसे करेंगे इसमें, डेट इमीजिएटली फॉलोइंग 60 डेज, दैट मीन्स जब भी सर्विस प्रोवाइड करी वहाँ से 60 दिन काउंट करेंगे, ठीक है, या फिर डेट ऑफ पेमेंट. और जैसा मैंने बताया कि जब जब डेट ऑफ पेमेंट आएगा, आपको डेट ऑफ पेमेंट को दो पार्ट में डिवाइड करना है, कौन कौन से, दैट इज अमाउंट डेबिटेड फ्रॉम द अकाउंट और अमाउंट और डेट और सप्लाई का रिकॉर्ड बुक्स ऑफ अकाउंट में कब किया, जो भी अर्लियर होगा उसको हम डेट ऑफ पेमेंट कंसिडर करेंगे. तो पहले हम अर्लियर पॉइंट निकालेंगे इसमें, और फिर 60 दिन में जो भी आएगा अर्लियर उसमें कंपेयर करेंगे, ठीक है. एग्जाम्पल देखिए, जैसे मान लीजिए रेसिपिएंट इंडिया में है बट द सप्लायर आउटसाइड इंडिया में है, तो ऑब्वियसली RCM में एप्लीकेबल हो जाएगा. और डेट ऑफ पेमेंट एंटर्ड कब हुई है, बाय ए, दैट इज ऑन 2nd of December 2020. डेट ऑन विच पेमेंट डेबिटेड फ्रॉम द अकाउंट, दैट इज 5th of December 2020. डेट ऑफ इश्यू ऑफ इनवॉइस बाय बी, दैट इज 24th of November 2020. ठीक है, तो क्या देखा है, देखा उसमें मान लीजिए यहाँ पर सप्लाई की जो डेट है, सप्लाई की जो डेट है सपोज है 1st of December 2020, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए इमीजिएटली यहाँ पर 60 डेज कौन कितना होगा, इसका हम 60 डेज काउंट करेंगे तो वो कितना आएगा, दैट इज 1st of February 2020. ओके, अब इसको हम कंपेयर करेंगे किससे, डेट ऑफ पेमेंट से, और डेट ऑफ पेमेंट आपको दो गिवन है, दैट इज डेट ऑफ पेमेंट एंटर्ड इन बुक्स ऑफ अकाउंट एंड डेट ऑफ पेमेंट डेबिटेड. ये होगा, इसमें अर्लियर क्या हुआ आपका, दिस वन, अब इसमें से इसको हम इसमें कंपेयर करेंगे, सो फाइनेंस क्या जाएगा आपका 2nd of December 2020 वुड बी टाइम ऑफ सप्लाई. बस आपको छोटे छोटे पॉइंट ऐसे भी आपको याद करने पड़ेंगे कि किस किस में क्या होता है क्या नहीं होता. तो ये था आपका सेक्शन 13(3), दैट इज इन द केस ऑफ रिवर्स चार्ज. नाउ कम टू वाचर, वाचर का वही है जैसा हमने गुड्स में पढ़ा था, कोई चेंजेस नहीं है, सेम रेजिडुअल में भी सेम है, ये सिमिलर, टोटल सेम, कोई चेंज नहीं है.
सेम आपका 13C विच टॉक्ड अबाउट इंटरेस्ट पेनल्टी लेट पेमेंट्स, तो जब भी वैल्यूडेशन हुआ तभी होगा जैसा हमने गुड्स में पढ़ा था। अब बात करते हैं सेक्शन 14 विच टॉक्स अबाउट चेंज इन रेट ऑफ GST। सेक्शन 14 कि अगर मान लो जैसे देखिए GST रेट चेंज होता रहता है तो उस केस में टाइम ऑफ सप्लाई निकालना काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है, बट मैंने आपको याद करने का तरीका बहुत अच्छे से आपको बताऊंगा कैसे करना है। जैसे देखिए मान लीजिए सपोज द GST रेट इज चेंजिंग फ्रॉम 18% टू 12%, फ्रॉम 18% टू 12%, दैट मीन्स अर्लियर द GST रेट वॉज 18%, नाउ फ्रॉम द सपोज नेक्स्ट मंथ ऑनवर्ड्स द GST वुड बी 12%। अब देखना मान लीजिए सपोज इफ ऑल दिस इवेंट्स टुक प्लेस बिफोर द GST रेट चेंज, इफ ऑल दिस इवेंट्स टुक प्लेस बिफोर द चेंज इन GST रेट, देन जो भी हमने अब तक पढ़ा दैट इज एस्पेक्ट सेक्शन 12 एंड 3 हम निकालेंगे। सेम ऐसे ही अगर मान लीजिए GST रेट चेंज हो गया, पहले हो गया बट रेट बाद में चेंज हुआ एंड सारी इवेंट बाद में हुए हैं, तो उस केस में सेक्शन 12 और 13 जो भी हमने पढ़ा उसी तरीके से हम टाइम सप्लाई निकालेंगे, दैट्स इट। अब केसेस तो और भी हो सकते हैं, जैसे मान लीजिए कि सप्लाई पहले हो गई, GST रेट चेंज हुआ और इनवॉइस और पेमेंट बाद में हो गया। मान लीजिए पहले था रेट 18%, बाद में हो गया 12%, बट जब 18% GST था तब तो सप्लाई हो चुकी है। अब जैसे सप्लाई किस की है, गुड्स की सर्विस की, ये दोनों की उदाह हूँ, दोनों में से कोई भी केस हो ये रूल सब एप्लीकेबल है। यानी कि चाहे सप्लाई ऑफ गुड्स या सर्विसेज बिफोर द चेंज ऑफ GST रेट चेंज, पहले हो चुकी है सप्लाई हो चुकी है बट इनवॉइस जनरेट बाद में किया और पेमेंट भी बाद में हुई है, तो इस केस में टाइम सप्लाई कैसे निकालेंगे। देखिए याद करने का तरीका मैं पहले बता रहा हूँ, बहुत बड़ी तरीका ध्यान सुनिए। देखिए जहाँ जहाँ पर टाइम ऑफ सप्लाई लिखा हुआ ना टोटली इग्नोर दिस पॉइंट। सर क्या मतलब, यानी कि आपको जहाँ पर सप्लाई वर्ड लिखा हुआ ना उसको टोटल इग्नोर करना है। दैट मीन्स टू डिटरमाइन द फाइनल आंसर, दैट इज हाउ टू डिटरमाइन टाइम ऑफ सप्लाई, देन ऑलवेज इग्नोर द डेट ऑफ सप्लाई अंडर सेक्शन 14। टाइम ऑफ सप्लाई को टोटल इग्नोर करो, देखना ही नहीं है। नाउ नेक्स्ट वन इज इफ टू इवेंट्स आर अकरिंग साइमल्टेनियसली, दैट मीन्स आफ्टर GST रेट और बिफोर GST रेट, देन वी विल टेक अर्लियर ऑफ दिस, वी विल टेक अर्लियर ऑफ दिस, जो भी पहले हुआ उसको हम कंसिडर कर लें। ठीक है, काफ़ी ईजी है। देखिए जैसे मान लीजिए कोई एक वेट होता है ना वेट, ठीक है, अब जैसे देखिए दो इवेंट्स यहाँ पर हो रहे हैं, यहाँ पर एक ही हो रहा है, ठीक है, तो हमेशा आपको ना इन दो इवेंट्स में से एक निकालना है, तो जो भी अर्लियर होगा दैट वुड बी टाइम ऑफ सप्लाई। नेक्स्ट केस देखिए, जैसे मान लीजिए सप्लाई और पेमेंट यहाँ पर हुई बट इनवॉइस यहाँ पर हुआ। अब जैसे देखो आप जैसे तराजू होता है ना, ठीक है, अब तराजू का वेट्स कहाँ पे हो ज़्यादा होगा, वो यहाँ पर होगा, ठीक है, तो इस केस में इनवॉइस होगा नहीं, सप्लाई हमें हमेशा इग्नोर करना है, तो बचा गया पेमेंट, तो पेमेंट वुड बी टाइम ऑफ सप्लाई, दैट्स इट। ऐसे ही सिमिलर देखिए, सप्लाई पेमेंट इनवॉइस यहाँ पर है, पेमेंट हो रही है, सो ये आंसर हो नहीं सकता बिकॉज इसका वेट कम है, सप्लाई आंसर कभी हो नहीं सकता, बचा क्या इनवॉइस, सो इनवॉइस वुड बी फाइनल आंसर। ठीक है, अच्छा यहाँ पर आपको ना एग्जाम में कैसे लिखना कैसे है, जैसे मान लो यही केस है, इसमें आपको आंसर लिखना है दैट एज पर सेक्शन 14 द डेट ऑफ इनवॉइस वुड बी टाइम ऑफ सप्लाई, ठीक है, एंड द GST रेट वुड बी, जैसे मान लीजिए 18% था तो आपको GST रेट भी लिखना है साथ साथ, ठीक है, सो यहाँ पे GST रेट क्या होगा दैट इज 18%। देखिए क्या लिखा मैंने, आंसर विल बी डिटरमाइंड बाय फॉलोइंग वेज, ऑलवेज इग्नोर डेट ऑफ सप्लाई, एंड इन केस इफ टू इवेंट्स हैपनिंग टुगेदर देन विच एवर इज अर्लियर वुड बी टाइम ऑफ सप्लाई। सेकेंड केस दैट मीन्स अब यहाँ पर क्या है, सप्लाई बाद में हुई है। देखिए अब तक क्या था, देखिए अभी हमने जो भी पढ़ा सप्लाई पहले हो रही थी, बट अगर सप्लाई बाद में हो तो कैसे निकालेंगे, वही सेम रूल अप्लीकेबल होगा,
दैट मीन्स जैसे मान लो ये एक वेट है, वेटिंग मशीन है, वेइंग मशीन है, ठीक है. दैट मीन्स वेट्स आर मोर अंडर दीज, ठीक है. सो इस केस में सप्लाई कैन नेवर बी आंसर. एंड देन वी विल कंपेयर विच एवेज अर्लियर इन दीज टू इवेंट्स दैट वुड बी टाइम ऑफ सप्लाई. देन इनवॉइस हमें देखना नहीं है, क्यों? बिकॉज यहाँ पर एक ही इवेंट हुआ है बिफोर द जीसी रेट. एंड सप्लाई ऑलवेज इग्नोर. That means now we have left with date of payment. So that would be time of supply. Now payment को हमें देखना नहीं है, supply का भी answer होगा नहीं. That means date of invoice, that would be ultimate time of supply. ठीक है. So class, this is the all about time of supply. So I hope you have understood very well. Thank you.